ऑस्ट्रेलियाई टीम को पाकिस्तान के खिलाफ आखिरी टेस्ट में मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ा, ताहम मैच के दूसरे रोज बारिश के बाइस कार्रवाई में खलल पड़ा। डेविड वार्नर ने अपने अलविदाई टेस्ट में शिरकत करते हुए अपनी इनिंग्स 34 रन्स पर दोबारा शुरू की, जबकि शान मसूद की टीम ने जुमेरात को ऑस्ट्रेलियाई टीम की रफ्तार को मुअस्सिर तरीके से काबू में रखा। वार्नर ने अगरचे अपने आखिरी टेस्ट मैच में खड़े होकर तारीफ की थी, लेकिन पवेलियन लौटने पर वो गैर मुतमईन नजर आए। चाय के वक्फे पर कमन की टीम 2 ओपनर्स के नुकसान पर 116 रन्स बनाने में कामयाब रही। उस्मान ख्वाजा ने मुतासिर कुन आमिर जमाल के हाथों विकेट के पीछे कैच होने से कबल 47 रन्स की शिराकत की। जब लिबो शगुन के आउट हुए तो ऑस्ट्रेलिया का स्कोर 78-1 था। पाकिस्तान के लिए डेब्यू करने वाले साइम अयूब ने एक आसान मौका गंवाकर बदकिस्मती का सामना किया। ये इसके अपने इफ्तिताही टेस्ट मैच में बुध की पहली इनिंग्स के दौरान 2 गेंदों पर आउट होने के बाद हुआ। इब्तदाई 2 मैचों में लगातार फतूहात हासिल करने के बाद ऑस्ट्रेलियाई टीम का मकसद तीसरे मैच में फतह के साथ सीरीज पर कब्जा करना है। दरियासना पाकिस्तान व्हाइट वॉश से बचने और अपने वकार को बरकरार रखने के लिए बहाली के लिए कोशां है।